गोल्डियन फिंच। अगर ब्यूटीफुल स्पैरोस की बात की जाए तो गोल्डियन फिंच का नाम अव्वल दर्जों में आता है। इन खूबसूरत रंगों वाले स्पैरो में एक मेल का फेस ब्लैक और रेड कलर में पाया जाता है। साथ ही साथ मेल की बॉडी का पिछला हिस्सा ऑलिव ग्रीन कलर में पाया जाता है, वहीं इनकी बॉडी का अगला हिस्सा पर्पल कलर का होता है और इनका पेट येलो कलर का होता है। ये बहुत रंग बिरंगे और इनोसेंट होते हैं। अगर इनके फीमेल की बात की जाए तो इनका कलर्स भी सेम होते हैं, मगर ये रंग मेल की निस्बत बहुत चमकदार होते हैं।